वालेकुम। आज हमारे पास एक निसान पेट्रोल है। गाड़ी चेक लाइट दिखा रही है और गाड़ी रेस नहीं ले रही है। आज हम इसका फॉल्ट क्लियर करेंगे, इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है। सबसे पहले हम इधर स्कैनर लगाते हैं। तो स्कैनर निसान रीडिंग कंट्री निसान पेट्रोल मॉडल इसका 16 ओके। ये कोड आ रहा है, ये हमारा VVL कंट्रोल मोटर का है। तो इसका कोई फीचर का मसला है मेरे ख्याल से इधर। अभी हम उसको देखते हैं इसका फीचर क्या। ये इसका फीचर सही से नहीं लगा हुआ है। मैकेनिक ने इंजन बनाया था, बाद में ये मसला आया था। तो ये फीचर के अंदर मसला है, ये फीचर हम लगा रहे हैं। तो अब देखना है कि फॉल्ट क्लियर होता है कि नहीं। अब ये हम रेस करके चेक करते हैं कि ये क्लियर होता है कि नहीं। रेस कोड यस। ये गाड़ी स्टार्ट है उस वजह से नहीं हो रहा है। अब ये हमने गाड़ी स्विच ऑफ की है, अभी चेक करते हैं। अभी क्लियर हो गया। अब कोई कोड ये अभी स्विच बंद करने के बाद ऑन नहीं किया। अब इसको अब ये क्लियर हो गया। अब कोड नहीं है।